भाई टाइम हो गया 2:15 और अभी अर्थक्वेक आया था काफ़ी तेज। बाबू का झूला भी हिलने लगा अपने आप ऑटोमेटिकली। ड्रेसिंग टेबल, बेड, फैन सब हिलने लगा काफ़ी तेज यार। और ये सब सो रहे हैं और मैं जग रहा हूँ बाबू को अभी भी झुला रहा हूँ। काफ़ी तेज अर्थक्वेक आया 2:15 रात को। चलो कोई नहीं, ये अपडेट है आप लोगों के लिए। जब आप सुबह उठोगे तो आपको पता चलेगा कि रात को भूकंप आया था। बाकी अभी तो आप सोए आराम से। चलिए गुड नाइट, बाय बाय।